गुड मॉर्निंग, क्या हाल चाल? बढ़िया एकदम। तो भाई आज के इस लेक्चर में जो कि है हम क्या क्या पढ़ेंगे, आज के इस लेक्चर में हार्ट साउंड पढ़ेंगे, वॉल्यूम्स ऑफ द हार्ट पढ़ेंगे, उसके न्यूमेरिकल क्या होते हैं, ईसीजी को कैसे देखते हैं, ये सब हम पढ़ रहे होंगे एकदम डिटेल में। पीवाईक्यू करेंगे, सारी चीजें करेंगे लॉजिकली, कोई बात रटना नहीं पड़ेगा, वादा है मेरा आपसे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हार्ट साउंड। तो भाई हार्ट साउंड मतलब भाई हार्ट साउंड दिल की आवाज, दिल की आवाज जो कौन सुनता है, दिल की आवाज कौन सुनता है? स्टेथोस्कोप। तुम कुछ और मत समझो, स्टेथोस्कोप क्या सुनता है? दिल की आवाज सुनता है। तो सबसे पहले हार्ट साउंड जो है कौन हर्ट करता है? हर्ट बाई, हर्ट बाई किससे? स्टेथोस्कोप। स्टे एस टी एच ई स्टे एस टी एच ई स्टेथो, अच्छा सॉरी सॉरी स्पेलिंग गड़बड़ होगी, स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप। ठीक है, तो हार्ट साउंड जो है स्टेथोस्कोप से सुनते हैं। बहुत बढ़िया। हार्ट साउंड का एक अपना मीनिंग है भाई, हार्ट साउंड का अपना सिग्निफिकेंस है। जैसे मान लीजिए कि कोई पेशेंट जो है डॉक्टर के पास गया, ठीक है, तो वो डॉक्टर हार्ट साउंड सुनेगा, हार्ट साउंड को सुन के बता देगा कि क्या गड़बड़ी है, सब कुछ ठीक है, नॉर्मल है। यानी कि अपना प्लेज इस यानी कि मेजर सिग्निफिकेंट मेजर रोल है। किसमें रोल है? इन क्लिनिकल डायग्नोसिस। क्लिनिकल डायग्नोसिस मतलब क्या होता है? बीमारी पहचानने में रोल है इसका, डायग्नोसिस। ठीक है, बीमारी पहचान, इसका अपना रोल है, क्लिनिकल डायग्नोसिस में रोल है। क्लियर? कोई टेंशन नहीं सर। चलिए, अब जो है हार्ट साउंड क्यों आता है, याद कीजिए जब हम कार्डियक साइकिल आपको हम पढ़ा रहे थे, याद आ रहा है क्या? कार्डियक साइकिल, कार्डियक साइकिल में आपको हम बताए थे एट्रियल सिस्टोल, पिछले लेक्चर में देख लीजिएगा, मेरा लेक्चर है उस पर। एट्रियल सिस्टोल जो कि जिसमें क्या हुआ था, हम आपको रिवाइज करा दे रहे हैं। सबसे पहले ऐसे नोड फायर किया था, ऐसे नोड फायर किया था, दोनों एट्रिया डीपोलराइज हुए थे, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट किए थे, 1/3 ब्लड एट्रिया से वेंट्रिकल में चला गया था। इस समय ट्राइकस्पिड वाल्व एंड बाइकस्पिड वाल्व, एवी वाल्व खुल गया था और 1/3 ब्लड वेंट्रिकल में गया था। ठीक है, फिर जो है अब ऐसे नोड से सिग्नल चला गया एवी नोड के पास, फिर बंडल ऑफ हिस करते करते चला गया वेंट्रिकल के पास सिग्नल, और ये सिग्नल अब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन को स्टार्ट करवाएगा। जैसे ही वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होगा, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होगा, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व बंद होंगे, तो फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा। यानी कि हम क्या बोलेंगे? फर्स्ट हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होगा? आपको दो हार्ट साउंड पढ़ना है, तो फर्स्ट हार्ट साउंड कब सुनाई देता है? एट द बिगिनिंग ऑफ, एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के स्टार्टिंग में जो है हार्ट साउंड सुनाई देगा। सर हमको ये कम समझ में आ रहा है, तो भाई आप कार्डियक साइकिल का लेक्चर नहीं देखे हैं। यहाँ पर कार्डियक साइकिल हम नहीं बता रहे मेरे भाई, हम क्या बता रहे हैं यहाँ पे? बस हार्ट साउंड बता रहे हैं। तो जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करने स्टार्ट किया, उसी समय कहीं ब्लड पीछे ना चल जाए, इसलिए हम क्या करते हैं? हम जो है वाल्व बंद करते हैं, और वाल्व बंद करने की वजह से फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देता है। कौन सा वाल्व बंद करते थे? आपको हम बताए हैं कौन सा वाल्व बंद करते थे। हम बंद करते हैं कौन सा? क्लोजर होता है यहाँ पर, क्लोजर ऑफ एवी वाल्व। एवी वाल्व का मतलब होता है एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व। एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच का वाल्व, मतलब ये वाले वाल्व और ये वाले वाल्व, ये वाले वाल्व और ये वाले वाल्व, इसका मतलब ट्राइकस्पिड वाल्व, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व, बाइकस्पिड वाल्व। ये दोनों वाल्व बंद होते हैं, जिस वजह से जो है फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देता है, जिसको हम कहते हैं लब। क्या कहते हैं? लब। क्लियर है? बात जल्दी बताइए। फर्स्ट हार्ट साउंड का नाम लब। कब होता है? जब वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हुआ। किसके क्लोजर की वजह से? एवी वाल्व के क्लोजर की वजह से। क्लियर है? अगर इसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ दिख रहा है, इस साउंड में, ये साउंड जो है इसका ड्यूरेशन या कुछ भी प्रकार का गड़बड़ दिख रहा है, मतलब कोई ना कोई प्रॉब्लम है। क्लियर है? बात जल्दी बताइए। क्लियर है? यस सर। पहला हार्ट साउंड क्लियर, पहला हार्ट साउंड क्लियर। अब आते हैं सेकेंड हार्ट साउंड। सेकेंड हार्ट साउंड, सेकेंड हार्ट साउंड कब सुनाई देगा? देखिए, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन
स्टार्टिंग में, याद कीजिए पिछले लेक्चर में बताया था, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के स्टार्टिंग में एवी वाल्व बंद हो गए, यस सर, फर्स्ट हार्ट साउंड शुरू, अब वेंट्रिकल से भी सिग्नल चला गया। क्लियर है? वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के स्टार्टिंग में क्या हुआ, स्टार्टिंग में क्या हुआ, एवी वाल्व बंद हुए, सेमील्यूनर वाल्व पहले से बंद थे, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होते जा रहा, अंदर का वॉल्यूम कम होते जा रहा, प्रेशर, अरे वेंट्रिकल के अंदर का वॉल्यूम कम होते जा रहा है, प्रेशर बढ़ते जा रहा है, तो या तो ब्लड पीछे जाएगा या तो ब्लड आगे जाएगा, तो ब्लड प्रेशर की वजह से सेमील्यूनर वाल्व खुलेंगे और ब्लड आगे चल जाएगा। अब वेंट्रिकल रिलैक्स हो रहा है, जब वेंट्रिकल रिलैक्स हो रहा है तो वो वेंट्रिकल सिग्नल चला गया। क्लियर? तो वेंट्रिकल जैसे रिलैक्स हो रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है, वेंट्रिकल का प्रेशर कम हो रहा है, तो चांसेस है कि ब्लड, अरे पिछला लेक्चर नहीं पढ़े हो क्या भाई, देख लो, देखो यहां पे, देखो होता क्या है, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होता है तो ये वाल्व बंद हो जाते हैं। जी सर, इसे कहते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड। फिर ये ब्लड कहाँ चल जाता है, इसमें चल जाता है, पल्मोनरी आर्टरी एंड एओर्टा में चला जाता है, पल्मोनरी आर्टरी एंड एओर्टा में चला जाता है। अब वेंट्रिकल रिलैक्स करना शुरू कर रहा है, वेंट्रिकल रिलैक्स करना शुरू कर रहा है, जब रिलैक्स कर रहा है तो अंदर का वॉल्यूम बढ़ रहा है, तो प्रेशर अंदर का सर कम हो रहा है, तो अंदर का यहाँ प्रेशर कम हो रहा है, तो चांसेस है कि ब्लड पीछे आ सकता है, चांसेस है कि ब्लड पीछे आ सकता है, इसलिए हम कौन सा वाल्व बंद करेंगे, यहाँ के वाल्व बंद करेंगे, मतलब सेमील्यूनर वाल्व बंद करेंगे एट द स्टार्टिंग ऑफ वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन। तो इस वजह से वेंट्रिकल रिलैक्सेशन के स्टार्टिंग में, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन के स्टार्टिंग में हम यहाँ के वाल्व बंद करते हैं, ठीक है, यहाँ के वाल्व बंद करते हैं, सेमील्यूनर वाल्व बंद करते हैं, जिस वजह से सेकेंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। यानी कि हुआ क्या, वेंट्रिकल रिलैक्स जब कर रहा होता है एट द बिगिनिंग ऑफ, एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन, क्या होता है भाई, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन के स्टार्टिंग में ही, स्टार्टिंग में जब स्टार्ट हुआ रिलैक्स करना तो अंदर का वॉल्यूम बढ़ रहा था, प्रेशर कम हो रहा था, चांसेस है कि ब्लड पीछे आ जाए, इसलिए यहाँ के वाल्व बंद हुए, क्लोजर हुए ऑफ सेमील्यूनर वाल्व, ठीक है, क्लोजर हुआ सेमील्यूनर वाल्व का। क्लियर है तब बात? यस सर, इसकी वजह से हुआ क्या, हुआ कॉज सेकेंड हार्ट साउंड, जिसको हम कहते हैं डब। क्लियर है तब बात? यस सर, यानी कि दोनों हार्ट साउंड वेंट्रिकल से रिलेटेड है, दोनों हार्ट साउंड वेंट्रिकल से रिलेटेड है। पहला हार्ट साउंड वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के स्टार्टिंग में होता है, एवी वाल्व के बंद होने के कारण। दूसरा हार्ट साउंड वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन की वजह से होता है, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन की वजह से होता है सेमील्यूनर वाल्व के बंद होने के कारण। क्लियर है एकदम बात? जल्दी बताइए। दोनों हार्ट साउंड का अपना अपना सिग्निफिकेंस है, इसको कहते हैं लब, इसको कहते हैं डब। पक्का? लब डब लब डब लब डब, ऐसे हार्ट का जो है साउंड होता है। क्लियर है? स्पेसिफिकली बोलें तो स्टार्टिंग वाला साउंड थोड़ा सा देर होता है, थोड़ा देर तक होता है, लॉन्ग ड्यूरेशन का होता है, ये शॉर्ट ड्यूरेशन का होता है, ये लो पिच होता है, ये हाई पिच होता है, मतलब ऐसा होता है, थोड़ा देर तक चलता है, और ये थोड़ा कम देर तक चलता है, डब ऐसे होता है, जैसे लब डब लब डब लब डब, इस तरीके से चलता है। क्लियर है एकदम बात? कोई टेंशन? जल्दी बताओ, कोई टेंशन नहीं है? टेंशन नहीं सर, नहीं। चलिए, अब जो है हार्ट साउंड क्लियर हो गया, तो यहाँ पे हार्ट साउंड पे कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। हार्ट साउंड पे कुछ क्वेश्चन तो बनता है। चलिए सुनिए ध्यान से, बस एक सेकंड, थोड़ा सा माइक को जो है थोड़ा सेट कर ले अच्छे से। देखिए, तो यहाँ तक बात हो गया हार्ट साउंड। सबसे पहला सवाल,
कि दोनों हार्ट साउंड किससे रिलेटेड है, एट्रिया से या वेंट्रिकल से? सर लिख के सवाल करवाइए, लिख के हम इसे नहीं करवा रहे, लेंथ ज़्यादा चल जाएगा वीडियो का, इसे बोल के ही करा रहे हैं। बताइए दोनों हार्ट साउंड किससे लिंक्ड है, एट्रिया से या वेंट्रिकल से? सर वेंट्रिकल से। दोनों हार्ट साउंड वेंट्रिकल से रिलेटेड है। फर्स्ट हार्ट साउंड किसके क्लोजर की वजह से होता है? सर एवी वाल्व के क्लोजर की वजह से होता है। कब होता है? जब वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, क्लियर है दम बात? चलिए दूसरा हार्ट, सेकंड हार्ट साउंड कब सुनाई देता है? वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन के स्टार्टिंग में, जब सेमील्यूनर वाल्व बंद होते हैं। क्लियर है दम बात? जल्दी बताइए, क्लियर है? यस सर। और पहले हार्ट साउंड का नाम लब, सेकंड हार्ट साउंड के साथ नाम डब। कोई टेंशन नहीं सर। चलिए अब पहला टॉपिक खत्म हो गया, दैट इज हार्ट साउंड। दूसरा आता है वॉल्यूम्स ऑफ हार्ट। वॉल्यूम्स ऑफ हार्ट का मतलब क्या होता है कि ये मान लीजिए हार्ट है, ध्यान सुनना एकदम, ये मान लीजिए हार्ट है, यस सर हार्ट है, ये इंटरएट्रियल सेप्टम है, ये इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम है, और ये जो है ट्राइकस्पिड वाल्व एंड बाइकस्पिड वाल्व है। इस तरीके से यहाँ से पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू इस तरह से लंग्स में जाएगा एंड सो ऑन, यहाँ से एओर्टा के थ्रू पूरे बॉडी में जाएगा। इस तरीके से जो है ऐसा कुछ चल रहा होगा। यस सर, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। क्लियर है यहाँ तक? यस सर। तो हम क्या समझाना चाह रहे हैं? वॉल्यूम। वॉल्यूम आपको क्या पढ़ना है? पहला स्ट्रोक वॉल्यूम। सर क्या मतलब होता है? सब समझ में आ जाएगा, इस पर क्वेश्चन भी कराएंगे। स्ट्रोक वॉल्यूम। दूसरा पढ़ना है इंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, इंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। तीसरा पढ़ना है इंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। सर ये तो एनसीईआरटी में नहीं है, इंड सिस्टोलिक वॉल्यूम, इंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। हाँ पर क्वेश्चन में आ सकता है, सुनिएगा। नेक्स्ट पढ़ना है कार्डियक आउटपुट। ओके सर, सबसे पहले समझिए स्ट्रोक, स्ट्रोक लिख दिए, स्ट्रोक वॉल्यूम। स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है? अभी जब पूरे वेंट्रिकल में जितना ब्लड आ चुका है, जितना भी ब्लड एट्रिया से वेंट्रिकल में आ चुका है, वेंट्रिकल एक बार पंप किया, एक पंपिंग में कितना ब्लड आगे फीका, एक पंपिंग में कितना ब्लड आगे फीका। जैसे मान लीजिए ये वेंट्रिकल एक पंपिंग में एओर्टा में ब्लड कितना भेजा, या ये वेंट्रिकल राइट वेंट्रिकल एक पंपिंग में पल्मोनरी आर्टरी में कितना ब्लड फेंका। हर एक वेंट्रिकल एक पंपिंग में कितना ब्लड आगे फेंका, इसे हम कहते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। हर एक वेंट्रिकल जैसे एक वेंट्रिकल ये है राइट वेंट्रिकल, हर एक वेंट्रिकल एक पंपिंग में कितना ब्लड आगे फेंका, इसे हम कहते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। द वॉल्यूम ऑफ ब्लड पम्प्ड बाय ईच वेंट्रिकल इन वन हार्ट बीट। द वॉल्यूम ऑफ ब्लड पम्प्ड बाय ईच वेंट्रिकल, हमने क्या बोला? हमने बोला स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है? स्ट्रोक वॉल्यूम इज द वॉल्यूम ऑफ ब्लड pumped by heart, pumped by each ventricle, pumped by each ventricle, हर एक वेंट्रिकल भाई, हर एक वेंट्रिकल, ये एक वेंट्रिकल एक बार जब हार्ट पंप किया तो कितना ब्लड आगे फेंका, यानी कि राइट वेंट्रिकल से ब्लड पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा और लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा में कितना ब्लड गया, इसे हम कहते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। क्लियर? वॉल्यूम ऑफ ब्लड पम्प्ड बाय ईच वेंट्रिकल इन वन हार्ट बीट, इन वन हार्ट बीट या इन वन कार्डियक साइकिल, इन वन हार्ट बीट। ओके सर, कार्डियक साइकिल मतलब होता है एक बार दिल धड़कने की कहानी। ठीक है सर। स्ट्रोक वॉल्यूम कितना होता है? स्ट्रोक वॉल्यूम को शॉर्ट फॉर्म में एसवी लिखते हैं, ये होता है 70 ml। ओके सर। तो सर यहाँ कुछ ना कुछ तो ब्लड था जिसमें से 70 ml फेंका, उसको हम स्ट्रोक वॉल्यूम कहेंगे। यस, यहाँ पर जब वेंट्रिकल पूरा रिलैक्स है, ध्यान सुनो, जब वेंट्रिकल पूरा रिलैक्स है, जब वेंट्रिकल पूरा रिलैक्स है, इस समय 120 ml ब्लड होता है। कितना होता है? 120 ml ब्लड होता है। जब वेंट्रिकल पूरा रिलैक्स है तो हर एक वेंट्रिकल में 120 ml ब्लड होता है। इसे हम कहते हैं इंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। मतलब डायस्टोल मतलब रिलैक्सेशन के इंड में कितना वॉल्यूम ऑफ ब्लड है, रिलैक्सेशन के इंड में कितना वॉल्यूम ऑफ ब्लड है, रिलैक्सेशन के इंड में कितना वॉल्यूम ऑफ ब्लड है, इसे कहते हैं इंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। क्लियर है सर? इसमें से हम ब्लड को आगे फेंकें
ब्लड को आगे फेंकें, कितना फेंकें 70 ml, अब कितना बच जाएगा सिस्टोल के बाद, कॉन्ट्रैक्शन के बाद? तो सर 50 ml बच जाएगा। पहले था कितना सर 120 ml, उस 120 ml को क्या नाम देंगे? इंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। क्यों? क्योंकि रिलैक्सेशन के इंड में कितना था? इंड डायस्टोल, रिलैक्सेशन के इंड में 120 ml। पंप करने के, पंप किए, कितना ब्लड पंप किए? 70 ml। उस पंप किए ब्लड को क्या कहेंगे? स्ट्रोक वॉल्यूम। कितना ब्लड बच गया सर? 50 ml, उसे कहेंगे इंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। मतलब सिस्टोल के इंड में जितना वॉल्यूम बच गया। ओके सर, क्लियर है यहां तक? स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है सर? कितना ब्लड आगे फेंके। दूसरा, इंड डायस्टोलिक वॉल्यूम क्या है? इंड डायस्टोलिक वॉल्यूम क्या है? इसे कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में ईडीवी। ओके सर, ईडीवी क्या होता है? वॉल्यूम ऑफ ब्लड प्रेजेंट इन, तुम खुद से बाय डिफिनेशन बताओ, वॉल्यूम ऑफ ब्लड प्रेजेंट इन ईच वेंट्रिकल, हर एक वेंट्रिकल में कितना ब्लड है? प्रेजेंट इन ईच वेंट्रिकल आफ्टर, एट द एंड ऑफ रिलैक्सेशन, एट द एंड ऑफ रिलैक्सेशन, मतलब रिलैक्सेशन में, ठीक है, एट द एंड ऑफ रिलैक्सेशन। इसे कहते हैं इंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। क्लियर है? कितना होता है इंड डायस्टोलिक वॉल्यूम? 120 ml। जब पूरा वेंट्रिकल रिलैक्स है तो 120 ml ब्लड होता है, जिसमें से 70 ml ब्लड हम फेंक देते हैं। तो सर कितना बच गया अब कॉन्ट्रैक्शन के बाद? तो जो बच गया उसे कहते हैं इंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। सिस्टोल के बाद जो बच गया, कॉन्ट्रैक्शन के बाद जो बच गया वॉल्यूम ऑफ ब्लड रिमेन या लेफ्ट, जो कह लो बच गया, लेफ्ट इन ईच वेंट्रिकल आफ्टर 1 हार्ट बीट, आफ्टर वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, जो ब्लड बच गया उसे हम कहते हैं इंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं ESV। कितना होगा? जाहिर सी बात है सर 50 ml होगा। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं सर। एक हार्ट बीट में कितना ब्लड आगे फेंका? 70 ml, इसे कहेंगे स्ट्रोक वॉल्यूम। सर इधर से 70, इधर 70, 140 होगा ना? नहीं, हमेशा एक की कहानी देखते हैं। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? यस सर। तो यहाँ पर जो है सर ये बताइए कि कितना हुआ? एक बार हार्ट बीट किया तो 70 ml ब्लड पंप किए हैं। एक हार्ट बीट में जितना ब्लड आगे फेंका गया उसे कहेंगे स्ट्रोक वॉल्यूम। 1 मिनट में जितना ब्लड फेंका गया उसे कहेंगे कार्डियक आउटपुट। व्हाट इज कार्डियक आउटपुट? चौथा, कार्डियक आउटपुट। कार्डियक आउटपुट का मतलब होता है 1 मिनट में कितना ब्लड फेंका गया। ओके सर, यानी कि वॉल्यूम ऑफ ब्लड पम्प्ड बाय ईच वेंट्रिकल। सर सेम बात बोल रहे हैं आप। हाँ, वॉल्यूम ऑफ ब्लड पम्प्ड बाय ईच वेंट्रिकल। अगर हम कह दें एक इन 1 हार्ट बीट कह दे तो स्ट्रोक वॉल्यूम हो जाएगा। इन 1 मिनट कह दें तब हम उसे कह देंगे कार्डियक आउटपुट। मतलब 1 मिनट में कितना ब्लड फेंका गया एक वेंट्रिकल के द्वारा। ओके सर, तो कार्डियक आउटपुट क्या होगा सर? जितना एक बार में 1 हार्ट बीट में जितना फेंके, इसको हार्ट रेट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको किया जाएगा कार्डियक आउटपुट। अरे भाई, दिल 72 बार धड़क रहा है तो 72 गुना 70 ml। दिल कितना बार नॉर्मली धड़कता है सर? 72 बार। एक बार में कितना जो है आप जो है फेंके हैं ब्लड? सर 70 ml फेंके हैं। तो टोटल लगभग कितना है सर? 4900 कुछ होगा, लगभग 5000 ml। मतलब आपके बॉडी का जितना ब्लड है 5000 ml, 5 लीटर, वो पंप हो गया कि नहीं हो गया? हाँ सर, हो गया। तो इधर से चला गया डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पंपिंग हो गया पूरे बॉडी का, और इधर से ऑक्सीजनेटेड ब्लड पंपिंग हो गया। सर तो 5000 10,000 लीटर हो गए, ml हो गए। ऐसा नहीं होता है, ठीक है? ऐसा नहीं होता है सर। क्यों? अरे भाई, इधर अलग है, इधर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, इधर ऑक्सीजनेटेड आता है, एक साथ चलता है ना। समझ में आ रहा नहीं आ रहा?
एक साथ डीऑक्सीजनेट, एक साथ इधर डीऑक्सीजनेटेड इधर ऑक्सीजनेटेड, और फिर डीऑक्सीजनेटेड अलग जाता है इधर, अपना डीऑक्सीजनेटेड इधर जाता है और ऑक्सीजनेटेड इधर जाता है, वो अलग टॉपिक है, वो अलग टॉपिक है, हम उस पर नहीं जा रहे हैं। अभी हम जो समझा रहे हैं उन टॉपिक पर स्टिक हैं। स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, एक पंपिंग में कितना ब्लड आगे फेंका गया एक वेंट्रिकल के द्वारा। इन डायस्टोलिक में, डायस्टोल के एंड में, रिलैक्स के एंड में कितना वॉल्यूम था, 120 ml था, फेंक कितना दिए 70 ml, बच कितना गया 50 ml। ओके सर। कार्डियक आउटपुट मतलब 1 मिनट में कितना ब्लड फेंका गया एक वेंट्रिकल के द्वारा, 1 मिनट में। ओके सर, क्लियर है एकदम बात? यस सर। अब इस पर सवाल करते हैं, इस पे सवाल करते हैं। तो बताइए, क्या आप स्ट्रोक वॉल्यूम चेंज कर सकते हैं? ध्यान सुनना, क्या आप स्ट्रोक वॉल्यूम चेंज कर सकते हैं? ये बताइए। ये वेंट्रिकल है, ओके सर, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किया, 70 ml ब्लड आ गए, इसमें कोई डाउट? इसमें कोई डाउट नहीं सर। वेंट्रिकल को अगर जोर से कॉन्ट्रैक्ट करें तो 70 ml के बजाय 80 ml भी तो फेंक सकता है आगे, 70 ml के बजाय 80 ml भी तो फेंक सकता है। हाँ सर, क्योंकि 120 ml है ना इसके पास। जी सर। अगर और जोर से कॉन्ट्रैक्ट करें तो क्या 70 ml के बजाय 90 ml भी फेंक सकता है कि नहीं आगे? सर फेंक सकता है डेफिनेटली। और जोर से वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन करें तो क्या हम 70 ml के बजाय 100 ml ब्लड फेंक सकते हैं कि नहीं एक हार्ट बीट में? जी सर, एकदम फेंक सकते हैं। यानी कि आप स्ट्रोक वॉल्यूम चेंज कर सकते हैं कि नहीं वेंट्रिकुलर स्ट्रेंथ बढ़ाकर? यस, चेंज कर सकते हैं। अगर स्ट्रोक वॉल्यूम चेंज कर सकते हैं, यस चेंज कर सकते हैं। क्या हार्ट रेट आप चेंज कर सकते हैं? यस सर, कभी दिल का धड़कन तेज हो जाता है, कभी धीरे हो जाता है, तो हार्ट रेट भी चेंज कर सकते हैं। आप स्ट्रोक वॉल्यूम भी चेंज कर सकते हैं, हार्ट रेट भी चेंज कर सकते हैं, तो क्या आप कार्डियक आउटपुट चेंज नहीं कर सकते हैं? यस, डेफिनेटली चेंज कर सकते हैं। तो सर अगर स्ट्रोक वॉल्यूम मान लीजिए 100 हो गया और हार्ट रेट भी 100 हो गया, तो 100 गुना 100 मतलब 10,000 ml मतलब 10 लीटर। सर उतना तो 10 लीटर ब्लड पंप हो गया। सर एक बात बताइए, बॉडी में तो 5 ही लीटर ब्लड है, 10 लीटर ब्लड कैसे पंप हो गया? भाई कहने का मतलब ये है, यहाँ पर कहने का मतलब ये है 10 लीटर ब्लड पंप हुआ? यस हुआ। सर कैसे? मान ले भाई तेरे पास एक मोटर है, सुन ध्यान से, हार्ट एक मोटर की तरह काम करता है। जी सर। एक मोटर है, जी सर, यहाँ से तू पानी उठा रहा है, जी सर, और यहाँ से पानी फेंक रहा है, जी सर, यहाँ से, और ये जो है एक पूल इसमें है, क्या कहते हैं, एक स्विमिंग पूल में रख दिया है। जी सर। तो यहाँ से पानी उठा रहा है, यहाँ फेंक रहा है, यहाँ से पानी उठा रहा है, यहाँ से पानी फेंक रहा है। जी सर। अभी मोटर का कुछ स्पीड रखे हुए हैं, तो मान ले अभी 5 लीटर जो है पानी उठा के फेंक रहा है, इसे 5 ही लीटर पानी है इस पूल, इसमें क्या कहते हैं, इससे जग में जो कह ले भाई 5 ही लीटर पानी है। जी सर। अभी मोटर का ताकत इतना है कि 5 लीटर पानी को ऐसे घुमा रहा है, 1 मिनट में 5 लीटर पानी को घुमाया। मोटर की ताकत अभी इतनी है कि 1 मिनट में सर 5 लीटर पानी को घुमाया है। सुन ले भाई, समझ ले, ध्यान से समझ लोगे, अच्छा फायदा कर जाएगा। मोटर की ताकत अभी इतनी है, इतना वोल्टेज दिए हैं कि 5 लीटर पानी को घुमाया अपने में से। जी सर। अब मोटर की ताकत हम ज़्यादा बढ़ा दें, वोल्टेज बढ़ा दें, तो सर इस 1 ही मिनट में इस पानी को 2 बार घुमा देगा। यानी कायदे के हिसाब से ये 10 लीटर पानी इसके थ्रू 10 लीटर पानी गुजरा कि नहीं? सर 5 लीटर न गुजरा। अरे भाई 1 मिनट में कितना गुजरा? अच्छा सर 1 मिनट में 5 लीटर 10 लीटर गुजरा। तो हार्ट से कितना ब्लड गुजर रहा है ये मतलब है। अच्छा सर, तो 1 मिनट में उतना ही ब्लड उस तेजी से हार्ट पंप करेगा कि वो 10,000 ml हो जाएगा। मतलब समझे? मतलब मोटर का ताकत इतना है, ठीक है, पानी हम 5 लीटर उठा, 1 मिनट में 5 लीटर पानी उठा के, ये मोटर हार्ट मान ले भाई, 5 लीटर ब्लड उठा के इसमें से फेंक रहे हैं 1 मिनट में। अच्छा सर, इसका ताकत बढ़ा दें सर, यही 5 लीटर 1 मिनट में, अब 5 लीटर 1 ही मिनट में इस तरह से जो है 2 बार सर्कुलेट करवा देगा। मतलब क्या है कहने का कि कार्डियक आउटपुट का मतलब होता है हार्ट से ब्लड कितना ब्लड फेंका गया, हार्ट कितना ब्लड फेंका। क्लियर? हार्ट कितना ब्लड फेंका 1 मिनट में। जी सर। तो उसे हम कहते हैं कार्डियक आउटपुट। अगर मोटर का पावर बढ़ा देंगे तो ज्यादा ब्लड फेंकेगा, इस तरीके से ज्यादा ब्लड फेंकेगा। सर ब्लड उतना ही रहेगा ना, फेंक ज्यादा रहा है ब्लड को, जहां धीरे धीरे फेंक रहा था, धीरे धीरे फेंक रहा, तेजी तेजी फेंक रहा है, तो ब्लड ज्यादा ना फेंका, तो ब्लड फेंका कितना, उसे ना कार्डियक आउटपुट कहते हैं।
आपके ब्लड में 5 ही लीटर, आपके बॉडी में 5 ही लीटर ब्लड है। ओके सर, क्लियर है। ब्लड कितना फेंका, इतना फेंका या इतना फेंका, तेजी से फेंका, ब्लड कितना फेंका, कम फेंका, ज्यादा फेंका, समझ रहे हो, समझे कि नहीं समझे। ताकत कम, कम ब्लड फेंकेगा, ताकत ज्यादा, ज्यादा ब्लड फेंकेगा, ज्यादा ब्लड फेंकेगा, इस तरीके से। समझ में आ रहा? यस सर, क्लियर है जी सर, एकदम क्लियर है सर। यही इसमें इसी में तो हमको डाउट रहता था कि 5 लीटर, अगर हमें 10 लीटर ml 10 लीटर ब्लड है नहीं तो पंप कैसे हो गया। अरे भाई तो वो अलग चीज़ बोल रहा था। अच्छा सर, अब क्लियर हो गया, समझ रहे हो। तो कितना ब्लड फेंका, कितना ब्लड है वो नहीं कह रहे हैं, बॉडी में तो 5 ही लीटर है, कितना ब्लड फेंका गया उसे कह रहे हैं कार्डियक आउटपुट। अच्छा, तो सेम ब्लड उठा के बार बार फेंक रहे हैं। हाँ, सेम ब्लड उठा के बार बार फेंक रहे हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, ये बात है, हाँ यही बात है, समझ रहे हो जी सर। समझ गया सर, अरे सर समझ गए। आइए इस पे कुछ न्यूमेरिकल्स कर लेते हैं छोटा मोटा, इसमें कुछ न्यूमेरिकल्स करते हैं छोटा मोटा, फिर जो है हम लोग आगे देख रहे होंगे। इतना बात क्लियर है कि नहीं, जल्दी बताइए। न्यूमेरिकल्स देख लेते हैं थोड़ा सा। सबसे पहला हार्ट के ऐसे बोलेगा क्वेश्चन में कि हार्ट जब पूरा रिलैक्स है तो उसमें 120 ml ब्लड है, और हार्ट जब ब्लड फेंक दिया, सुनिएगा ध्यान से, हार्ट जब पूरा रिलैक्स है, ऐसे दे भी सकता है डेटा, ईडीवी दिया है 120 ml और बोल दिया है ईएसवी 50 ml, और बोला है कि हार्ट कार्डियक आउटपुट बताइए। तो कार्डियक आउटपुट क्या होता है, स्ट्रोक वॉल्यूम इनटू हार्ट रेट, तो हार्ट रेट मान लीजिए दे दिया है आपको 100 पर मिनट, ठीक है जी सर। तो स्ट्रोक वॉल्यूम कितना होता है सर, स्ट्रोक वॉल्यूम तो दिया ही नहीं है, तो भाई स्ट्रोक वॉल्यूम निकाल नहीं लोगे। फेंकने के बाद इतना ब्लड बच गया, फेंकने के बाद इतना ब्लड बच गया, मतलब कितना ब्लड फेंके हैं सर, 70 ml। अगर इसको तुम 100 कर दो तो, या इसको तुम 10 कर दो तो सर इतना ब्लड था, इतना बच गया, तो फेंके कितना है सर, फेंके हैं, घटा दीजिए, आप क्या कीजिए, घटा दीजिए, आप घटा दीजिए 110 ml ब्लड फेंके, बस हो गया 110 ml, और हार्ट रेट 100 है, तो कहीं ना कहीं इतना ब्लड हम फेंके। सर इतना ब्लड है नहीं भाई, इतना ब्लड फेंके हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक, कार्डियक आउटपुट इतना है, 1 मिनट में इतना ब्लड फेंके, ठीक है। इस तरीके से सवाल आता है, सबसे मैक्सिमम यही आ सकता है जो कि आपको हम बताते हैं, ठीक है यस सर। अब आते हैं ईसीजी पर। ईसीजी पर देखिए, ईसीजी जो है आप सुने होंगे, हॉस्पिटल में देखे होंगे, और बहुत सा चीज देखा होगा भाई, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं। ईसीजी में तुम ऐसे ऐसे तुम देखे होगा, इस तरह से ईसीजी देखे हो। यस सर, देखे हैं सर, बड़ी बहुत बढ़िया बना दिए। हाँ, तो ईसीजी हम लोग को स्टैंडर्ड ईसीजी पढ़ना है। ईसीजी है क्या, देखिएगा, ध्यान समझिएगा। जब हमारा हार्ट धड़कता है, तो ये वाइब्रेशन पूरे बॉडी पर जाता है, ये वाइब्रेशन पूरे बॉडी पर जाता है। इस वाइब्रेशन को डिटेक्ट करने के लिए कुछ लीड लगाते हैं, लीड ऐसे चिपकाते हैं, यहाँ पे तुम देखे होगे ईसीजी में पूरा चिपका देते हैं, ठीक है। एनसीईआरटी कहता है कि स्टैंडर्ड ईसीजी में 3 लीड लेते हैं, 3 लीड, एक लीड यहाँ लगाते हैं, दूसरा लीड यहाँ लगाते हैं, और तीसरा लीड लेफ्ट एंकल पे लगाते हैं। एक लीड लेफ्ट रिस्ट, दूसरा लीड राइट रिस्ट, और तीसरा लीड लेफ्ट एंकल। हार्ट लेफ्ट की तरफ है, थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ टिल्टेड, तो एक लेफ्ट एंकल की तरफ लगाते हैं। उससे क्या होता है, ये जो वाइब्रेशन है वो डिटेक्ट हो जाता है, और ये वाइब्रेशन एक ग्राफ पर आता है। वो वाइब्रेशन को हम डिटेक्ट करते हैं, उस वाइब्रेशन को डिटेक्ट करते हैं। कौन सा वाइब्रेशन, उस वाइब्रेशन जो कि हार्ट की वजह से हो रहा है, ये जो हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी की वजह से हो रहा है। तो हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को ग्राफिकली दिखाना, हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को, ऐसे नोड ए, वी नोड, ये सब वाले की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को ग्राफिकली दिखाना, हम उसे ईसीजी कहते हैं। व्हाट इज ईसीजी? ECG is a graphical representation of
ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ हार्ट, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ हार्ट के इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ईसीजी कहलाता है। ईसीजी जो ग्राफ आता है बनकर, उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। यस सर, ग्राम कहते हैं, यस, ग्राफ को ग्राम कहते हैं, और जो मशीन होता है ईसीजी वाला उसे ग्राफ कहते हैं। सर ऐसा क्यों साइंटिस्ट नाम रखा हम नहीं जानते, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ कहते हैं मशीन को। ओके सर, इसे मेनली जो लीड स्टैंडर्ड ईसीजी में 3 लीड इस्तेमाल होता है, जो कि 2 होता है ऑन ईच रिस्ट, ठीक है ना, ऑन ईच रिस्ट, और एक होता है ऑन लेफ्ट एंकल। दिल लेफ्ट की तरफ है तो आप इसको याद कर सकते हैं, लेफ्ट एंकल। पर अच्छे से इवैल्यूएट, आजकल जो ईसीजी होता है आप देखे होंगे उसमें बहुत सारे लीड लगाते हैं चेस्ट रीजन में, ठीक है, डिटेल्ड इवैल्यूएशन के लिए। यानी कि डिटेल्ड इवैल्यूएशन के लिए आप यूज करते हैं मल्टीपल लीड्स, जो कहिए भाई, मल्टीपल लीड्स कहां पर, ऑन चेस्ट रीजन। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं सर। चलिए अब हमको बात करना है कि इसमें जो स्टैंडर्ड ईसीजी है उसमें आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, स्टैंडर्ड ईसीजी में आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। इसको कहते हैं पी वेव, इसे कहते हैं QRS कॉम्प्लेक्स, इसे कहते हैं टी वेव। मतलब आपको स्टैंडर्ड ईसीजी में क्या देखने को मिलेगा, पी वेव, और क्या देखने को मिलेगा, QRS कॉम्प्लेक्स, और क्या देखने को मिलेगा, टी वेव। ओके सर, समझिएगा, बहुत आसान कंसेप्ट है, बहुत आसान। याद कीजिए कि एक बात बताइए, ये हार्ट था जी सर, हार्ट था, हार्ट में यहाँ पर याद कीजिए ध्यान से, यहाँ ऐसे नोड था जी सर, ऐसे नोड फायर किया था, दोनों एट्रिया डीपोलराइज हुआ था और एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट किया था, याद आ रहा है, पिछले लेक्चर में बताए हुए हैं। तो जब ऐसे नोड फायर करता है, तो दोनों एट्रिया डीपोलराइज होते हैं। जैसे ऐसे नोड फायर करता है ग्राफ पे ये पी वेव बनता है, जैसे ऐसे नोड फायर करता है ग्राफ पे ये पी वेव बनता है। यानी कि पी वेव कब बनता है, जब ऐसे नोड फायर करता है, यानी कि जब डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया होता है, जब डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया होता है, या मतलब एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है। ओके सर, क्लियर। तो पी वेव का मतलब है कि एट्रिया के डीपोलराइज हुए हैं और एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है ऐसे नोड फायर करने की वजह से, ठीक है सर। अब जो है सिग्नल कहां जाता है, ऐसे नोड से एवी नोड के पास, ठीक है, और एवी नोड के पास सिग्नल थोड़ा देर ठहरता है, फिर सिग्नल जाता है अल्टीमेटली वेंट्रिकल के पास, वेंट्रिकल में परकिंजे फाइबर इन लोगों के पास, और फिर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करना स्टार्ट करता है। तो ये जो QRS कॉम्प्लेक्स है, ये वेंट्रिकल का डीपोलराइजेशन, वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन दिखाता है। ये QRS कॉम्प्लेक्स क्या दिखाता है, डीपोलराइजेशन मतलब कॉन्ट्रैक्शन, डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल, मतलब वेंट्रिकल पे सिग्नल पहुंच चुका है, और क्या दिखाता है, मतलब वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन को दिखाता है। वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो जाता है। ये QRS कॉम्प्लेक्स ये बताता है वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। पर वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्ट सबसे पहले ऐसे नोड पे ये क्या दिखा रहा है, कि ऐसे नोड पे सिग्नल आया, ऐसे नोड के पास, ऐसे नोड के बाद सिग्नल जाता है एवी नोड के पास। यस सर, और हमने कहा कि एवी नोड के पास थोड़ा देर सिग्नल ठहरता है। तो ये जो है क्यू वेव, इसलिए एनसीईआरटी कहता है कि वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट्स शॉर्टली आफ्टर क्यू वेव, मतलब क्यू वेव के तुरंत बाद वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होता है। क्यू वेव पे नहीं होता, क्यू वेव के बाद यहां से वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होता है। सर तो
यहां तक क्लियर है? ये क्या बताता है कि इंफॉर्मेशन एवी नोड के पास है। इसलिए एनसीईआरटी कहता है कि वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट शॉर्टली आफ्टर क्यू वेव, क्यू वेव के बाद वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्ट करता है। तो पी वेव बताता है कि ऐसे नोड के पास इंफॉर्मेशन है, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। पी वेव बताता है कि एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। क्यू आर एस बताता है कि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। पी वेव बताता है कि ऐसे नोड के पास इंफॉर्मेशन है, और क्यू वेव बताता है कि एवी नोड के पास इंफॉर्मेशन है। और ये बताता है क्यों, मतलब तो हम कह सकते हैं वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट्स शॉर्टली आफ्टर क्यू वेव, क्योंकि क्यू वेव पर एवी नोड के पास इंफॉर्मेशन था, अभी वेंट्रिकल के पास नहीं पहुंचा है। ठीक है सर। अब आता है वेंट्रिकल से भी सिग्नल चला गया, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किया, सिग्नल चला गया। सर एक बात बताइए, वेंट्रिकल का इतना बड़ा क्यों आता है? ये इसलिए इतना बड़ा आता है, इसलिए इतना बड़ा आता है क्योंकि वेंट्रिकल का मसल ज्यादा है, ज्यादा जोरदार कॉन्ट्रैक्शन होता है, इसलिए बड़ा आता है। अब वेंट्रिकल से भी सिग्नल चला गया, अब वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा है, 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 कंप्लीट रिलैक्स कर गया। यानी कि इसका जितना भी इसमें सिस्टोल था खत्म हो गया, इसका सारा कॉन्ट्रैक्शन खत्म हो गया, इसका वेंट्रिकल का सारा कॉन्ट्रैक्शन खत्म हो गया। ये चीज बताता है वेंट्रिकल का सारा कॉन्ट्रैक्शन खत्म हो गया, ये बताता है टी वेव। यानी कि टी वेव मार्क्स द एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। वेंट्रिकुलर सिस्टोल मतलब सिस्टोल सारा खत्म हो गया, सारा कॉन्ट्रैक्शन खत्म हो गया, पूरा रिलैक्स हो गया, ये टी वेव बताता है। और यानी कि क्या बता रहा है कि वेंट्रिकल पूरा डीपोलराइज हो गया, यानी कि सॉरी रीपोलराइज हो गया। रीपोलराइज मतलब पूरा रिलैक्स हो गया, रीपोलराइज्ड हो गया मतलब रिलैक्स हो गया। ठीक है, ऑफ वेंट्रिकल, पूरा वेंट्रिकल रिलैक्स कर गया। यानी कि तीन चीज आप पढ़े हैं, पी वेव, क्यू आर एस एंड टी। पी बताता है कि ऐसे नोड ने फायर किया, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट किया। क्यू आर एस बताता है कि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किया, और टी वेव बताता है कि वेंट्रिकल अब रिलैक्स कर गया, उसका सारा सिस्टोल, सारा कॉन्ट्रैक्शन खत्म हो गया। पी वेव बताता है डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया, क्यू आर एस बताता है डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल, टी वेव बताता है रीपोलराइजेशन, रिलैक्सेशन ऑफ वेंट्रिकल। और वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट शॉर्टली आफ्टर क्यू वेव, क्योंकि क्यू वेव पर एवी नोड के पास इंफॉर्मेशन होता है। क्लियर है? यस सर। अब बाय काउंटिंग द नंबर ऑफ क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स, अगर हम क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स को जो है काउंट कर ले तो ये कब आता है? सर ये तब आता है जब वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्ट करता है, जब हार्ट बीट करता है। ये तब आता है जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है, जब हार्ट बीट करता है। यानी कि जितनी बार ये होगा, ये जितनी बार होगा, ये जितनी बार होगा, उतनी बार वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किया है, मतलब उतना हार्ट रेट है। तो हम कह सकते हैं बाय काउंटिंग द नंबर ऑफ, हम इसको यहां लिख दे रहे हैं, by counting the number of QRS complex in 1 minute of 1 minute we can tell heart rate। क्लियर है कि नहीं? जल्दी बताइए, जल्दी फास्ट बोलिए, जल्दी से। क्लियर है या नहीं है? क्लियर है? तो आपको इतना ही पढ़ना है, बस आपको बस इतना ही पढ़ना है। एक सेकंड बस जो है आपको बस इतना ही पढ़ना है कि पी वेव जो है, पी वेव एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन बताता है, पी वेव जो है एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन बताता है। क्लियर है? और जो है क्यू आर एस वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन बताता है, और क्या बताता है? टी वेव बताता है कि वेंट्रिकल पूरा रिलैक्स कर गया। अब ईसीजी का भी क्या अपना क्लिनिकल सिग्निफिकेंस है। ईसीजी में हल्का भी गड़बड़ी दिखता है तो हम कहते हैं कि हार्ट में कोई ना कोई प्रॉब्लम है। यानी कि ईसीजी का भी अपना क्लिनिकल सिग्निफिकेंस है, इंपॉर्टेंस है। तो हार्ट साउंड का भी अपना क्लिनिकल सिग्निफिकेंस है, ईसीजी का भी अपना क्लिनिकल सिग्निफिकेंस है। क्लियर है या नहीं है? मिलते हैं, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।